हेलो दोस्तों, देखिए ये सुकम का फ्रेंडली छोटा मिनी इन्वर्टर है ये। तो यहाँ पे देखिए 50 एम्पियर तक का जो है बैटरी यहाँ पे कनेक्ट किया जा सकता है। और यहाँ पे जो इन्वर्टर में प्रॉब्लम आ रहा है अभी, ये जो है चार्जिंग जब लेने लगता है इन्वर्टर, तो कुछ 2 या 3 सेकंड के बाद जो है यहाँ पे जो है इन्वर्टर जो है ट्रांसफार्मर का जो आवाज़ है, बहुत ही ज़ोर से यहाँ पे जो है आवाज़ कर रहा है। यानी कि ये देखिए कवर में भी इसका जो कवर लगा हुआ है इसमें भी 1-2 स्क्रू मिसिंग है। और क्योंकि ट्रांसफार्मर जो है वाइब्रेट करने लगती है, तो ये कवर में स्क्रू नहीं होने के कारण जो है आवाज़ जो है काफ़ी ज़्यादा होने लगता है। तो यहाँ पे ये देखिए सिर्फ ये मिनी इन्वर्टर का ही बात नहीं है। जो भी इन्वर्टर होता है उसमें जब ट्रांसफार्मर का जो आवाज़ आता है जब चार्जिंग में हम लगाते हैं उसमें, तो ये देखिए यहाँ पे ये जो दो हीट सिंक लगा हुआ है ये एलुमिनियम का, तो इसका साथ जो ये वायर कनेक्ट होता है, जो भी केबल यहाँ पे कनेक्ट होता है, ये केबल में जो हम लोग स्क्रू या नट लगाते हैं, ये देखिए यहाँ पे दोनों तरफ में नट लगाया हुआ है। तो ये नट जो है बहुत ही अच्छी तरह से जो है कस के यहाँ पे टाइट करना है। तो ये थोड़ा सा भी अगर लूज़ हो जाता है या तो लूज़ छोड़ देते हैं हम लोग, क्योंकि कभी कभी हम लोग रिपेयर करने के लिए इसको लेके जाते हैं, रिपेयर कराते हैं, उसके बाद जो है हमारा जो भी मैकेनिक है तो उनका भी जो है कभी कभी गलती हो जाता है, कभी कभी लूज़ कनेक्शन करके यहाँ पे छोड़ देते हैं। तो इसी वजह से जो है ये जो है आवाज़ करने लगता है। तो इसको टाइट करने के बाद जो है आप, और देखिए ये उल्टा करके पीसीबी में जो हीटसिंक का जो नट होता है, ये एक्चुअली कंपनी जो है नीचे पीछे तरफ से जो है नट का ऊपर ही जो स्क्रू का ऊपर ही जो है सोल्डरिंग लगा के देता है। तो कभी कभी ये सोल्डरिंग जो है ड्राई सोल्डर हो जाता है, यहाँ पे गैप आ जाता है। तो इसको भी एक बार आपको देख लेना है। इसका वजह से भी जो है ट्रांसफार्मर में जो है वाइब्रेशन आता है, जो और वाइब्रेशन आने पर जो है इन्वर्टर जो है आवाज़ करने लगता है। तो यहाँ पे देखिए ये हीटसिंक का दो कनेक्शन है, इसको अच्छी तरह से आपको क्लीन करके दोबारा लगाना है। और यहाँ पे ट्रांसफार्मर से जो है जो भी कनेक्शन वायर आपका पीसीबी तक आ रहा है, यानी कि ये जो मेन का कनेक्शन होता है ट्रांसफार्मर से जो आता है, इसको भी चेक कर लेना है आपको। यहाँ पे भी अगर थोड़ा सा भी लूज़ होगा तो ट्रांसफार्मर जो है आवाज़ करने लगेगा। और जो है आवाज़ करने का साथ साथ जो है क्योंकि ये देखिए ये भी एक ट्रांसफार्मर का कनेक्शन आया हुआ है, इसको भी चेक कर लेना है। तो जो भी इन्वर्टर है आप जो भी इस्तेमाल करते हो, सभी जो भी ट्रांसफार्मर से जो भी कनेक्शन आता है, सभी कनेक्शन को आपको चेक कर लेना है। और ये पिन को सिर्फ चेक नहीं करना है, इसका पीछे तरफ में जो सोल्डरिंग होता है इसको भी आपको चेक करना है, अच्छी तरह से देखना है। कहीं पर अगर थोड़ा सा भी ड्राई सोल्डर होगा तो ये जब एसी सप्लाई इसमें लगाएंगे तो ट्रांसफार्मर जो है वाइब्रेट करने लगेगा। और वाइब्रेट करने की वजह से जो है बहुत ही क्रेजी आवाज़ जो है यहाँ पे इन्वर्टर जो है बनाने लगता है करके, जो कि बहुत ही इरिटेशन होता है। बाकी यहाँ पे कुछ भी नहीं है, जो भी मेन कनेक्शन होता है ट्रांसफार्मर से आने वाला सभी कनेक्शन और ये हीट